हेलो गाइस, स्वागत है आपका डेली वर्क ब्लॉग में। ये हमने काम स्टार्ट कर दिया, देख सकते हो। ये हम खुदाई कर रहे हैं। बहुत ही नरम मिट्टी थी, बारिश की वजह से नरम हो गई थी। ये रेलवे का ट्रैक है, एक इसके ऊपर भी रेलवे का ट्रैक है। यहाँ पे कोई हवा नहीं लग रही थी हमें, बहुत ही गर्मी थी। हम आके यहाँ पे छाव में बैठ गए थे। ये मेरे मौसा है, वो भाई है अपना ही है। और ये देख सकते दिलदार बैठे हुए। अब हमने थोड़ी सी हवा खा ली, अब जाएंगे हम काम करने के लिए। देख सकते हो ये दिलदार भी काम कर रहे हैं और वहाँ पे मेरे पापा काम कर रहे हैं। देख सकते हो आज बहुत तेज़ धूप थी। ऊपर आपको रेलवे का ट्रैक दिख रहा होगा और उधर ट्रेन भी खड़ी हुई है, देख सकते हो साइड में। ये वीडियो अच्छी लगी हो हमारी